हेलो एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास एक स्पीकर आया है, ब्लूटूथ स्पीकर। और इसका जो कंपनी है देख सकते हैं, पिकपॉक लिखा है। ये है इसका कंपनी और ये लोकल वाला है। और इसका जो प्रॉब्लम है साउंड का प्रॉब्लम है, ठीक है। ये तो ऑन तो हो रहा है, इसको कस्टमर ने खोल दिया है, देख सकते हैं इसका ढक्कन को। ये कनेक्शन वगैरह सब कुछ सही है, देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी यहाँ पर वायर यहाँ पर नहीं टूटा है, देख सकते हैं, ठीक है। इसका जो प्रॉब्लम है साउंड का प्रॉब्लम है। जब हम इसको ऑन तो कर रहे हैं लेकिन ये साउंड बिल्कुल ही नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम तो चलिए इसको एक बार ऑन करके आपको दिखा देते हैं इसका जो साउंड का प्रॉब्लम कैसा आ रहा है, ठीक है। ये ऑन ऑफ का स्विच है, तो एक बार हम प्रेस करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर इसका स्पीकर है, दो तो स्पीकर, लेकिन यहाँ पर कोई भी यहाँ पर साउंड नहीं हो रहा है। लेकिन ये ऑन हो चुका है, ठीक है। और ऑन होने के ये ब्लूटूथ मोड बोलता है और इसका मॉडल नंबर भी बोलता है, कंपनी का नाम। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं बोल रहा है। फिर से एक बार इसको ऑफ करेंगे, ऑफ हो गया। फिर से एक बार ऑन करेंगे, देख सकते हैं कोई भी यहाँ पर साउंड नहीं आ रहा है। तो इसको रिपेयर करना बहुत ही आसान है। पहले आपको इसको समझना पड़ेगा, इसका जो बोर्ड है ना, आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा क्या क्या इसमें लगा हो, तब जाके आप इसको रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे इसको, तो ये तो ऑन हो रहा है। इसका जो प्रोग्रामिंग आईसी है ये वाला है, ठीक है। जो हमारा ऑन करने का सब कुछ करता है, ये प्रोग्रामिंग आईसी से ये हमारा ऑन होता है, ठीक है। और हमारा ब्लूटूथ से कनेक्ट भी हो रहा है, ठीक है, लेकिन ये साउंड नहीं हो रहा है। तो साउंड जो नहीं हो रहा है ये हमारा साउंड आईसी देख सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा जला हुआ है, आपको दिखा देते हैं, आपको दिख भी रहा होगा। यहाँ पर देख सकते हैं ब्लैक कलर दिख रहा है, ये तो इसका पॉइंट है, ठीक है। इस साइड लगेगा इसी कॉर्नर से। लेकिन ये वाला हमारा जल गया है, देख सकते हैं यहाँ पर खुला हुआ है, फट गया है, ठीक है। और यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर एक तो डायोड दिया गया है। ये डायोड से हमारा डायरेक्ट बैटरी पर गया है, बैटरी यहाँ पर डायरेक्ट चार्ज होगा, ठीक है। और ये है प्रोग्रामिंग आईसी। और यहाँ पर यूएसबी के लिए दिया गया है, देख सकते हैं पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हैं। और यहाँ पर हमारा क्या है, मेमोरी कार्ड लगाने के लिए। और ये हमारा चार्जिंग जेक। और यहाँ पर दो तो एलईडी दिया गया है, ठीक है, चार्जिंग के लिए। एक तो रेड कलर जलेगा और ब्लू कलर हमारा ऑन होने के लिए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले तो यहाँ पर आपको साउंड आईसी को रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। तो साउंड आईसी को पहले रिमूव कर लेते हैं, तब जाके आपको बताते हैं इसका काम क्या करना है आपको। तो यहाँ पर हम हॉटकॉन ले लिए हैं, देख सकते हैं। हॉटकॉन लेकर यहाँ पर आपको ज़्यादा टेम्परेचर नहीं रखना है, क्योंकि ये पतला बोर्ड है, नहीं तो आपका जो ये बोर्ड है, सर्किट है, ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना है, तुरंत आपको निकाल देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो आईसी है निकाल चुका है। ये है हमारा साउंड आईसी, ठीक है। लेकिन ये मार्केट में नहीं मिलता है, ये मार्केट में बिल्कुल ही नहीं मिलता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यूनिवर्सल आईसी मिल जाता है मार्केट में, देख सकते हैं ये वाला, ठीक है। तो यूनिवर्सल आईसी को आपको आराम से लगा सकते हो। ये दो तो स्पीकर में आराम से ये काम करता है, ठीक है। दो तो स्पीकर में ये 100% वर्किंग काम करता है। और जितना भी हमारा चार्जिंग वाला ब्लूटूथ स्पीकर आता है, सब में इसको आप लगा सकते हो, यूनिवर्सल है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको साइड कर लेते हैं। तो ये जो बोर्ड जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट बना हुआ है, देख सकते हैं। इसको आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा। तो यहाँ पर इसको ऐसे ही रख लेते हैं, नहीं तो ये हिलता रहेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर
तो ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं, ये दोनों, ठीक है, ये वाला, ये हमारा एक तो ग्राउंड है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्राउंड लिखा गया है, ठीक है, और यहाँ पर 5 वोल्ट, ठीक है। यहाँ पर आप 4 वोल्ट से 5 वोल्ट तो आप आराम से इसको दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको वोल्टेज देना है। और ये जो पॉइंट देख रहे हैं 3 ठो, ये ग्राउंड का है, टी जो लिखा गया है, ये वाला टी, वो आर और एल जो है ये हमारा, ये वाला जो देख रहे हैं ये हमारा सिग्नल के लिए, ठीक है। आर एक तो है और एक तो एल है, ठीक है। और टी जो है हमारा ग्राउंड है, ये वाला ग्राउंड से जुड़ा हुआ है, ये आपका कोई भी काम नहीं है, ठीक है। आर और एल मतलब यहाँ पर एक तो सिग्नल आता है। ये जो हमारा पुराना वाला बोर्ड है, जब हम ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं, जब हमारा म्यूजिक सिस्टम चलता है, यहीं से एक तो सिग्नल आता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक तो जुड़ना पड़ता है, तो बाद में इसको भी जोड़ेंगे। और ये वाला हमारा स्पीकर के लिए, ये दोनों प्लस माइनस, ये वाला भी प्लस माइनस, यहाँ पर एक तो स्पीकर आप जोड़ सकते हो प्लस माइनस देखकर, और यहाँ पर आप एक तो आउटपुट के लिए स्पीकर जोड़ सकते हो। ये दोनों आउटपुट के लिए स्पीकर है, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया है एल और आर, ठीक है। तो आप आराम से दो स्पीकर यहाँ पर जोड़ सकते हो। तो चलिए इसको किस तरह सोल्डिंग करेंगे वो आपको पहले बता देते हैं। तो यहाँ पर आपको 5 ठो केबल ले लेना है। जैसे हम ईयरफोन का केबल ले लिए हैं, तो यहाँ पर हम गोल्डन और रेड कलर, ये दोनों को यहाँ पर पहले तो 5 वोल्ट में जोड़ेंगे, ठीक है। ये वाला 5 वोल्ट, थोड़ा सा पेस्ट लगा देंगे यहाँ पर, ठीक है। और प्लस को प्लस में ही जोड़ना है, ठीक है। ये वाला हमारा प्लस है, देख सकते हैं, इसको प्लस में जोड़ देंगे। और माइनस वाला माइनस को यहाँ पर जोड़ देंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया 5 वोल्ट के लिए। और स्पीकर का आउटपुट के लिए यहाँ पर जोड़ देंगे ये वाला, देख सकते हैं, ठीक है, 2 ठो वायर है। तो स्पीकर के आउटपुट के लिए ये वाला देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जोड़ देना है। लिखा गया है यहाँ पर आर और एल, ठीक है। यहाँ पर आपको जहाँ पर भी आपको अच्छा लगे जोड़ देना है। और यहाँ पर हमारे सिग्नल के लिए यहाँ पर एक तो केबल निकाले हैं, तो यहाँ पर हम आप आर पर भी दे सकते हो और एल पर भी दे सकते हो, ठीक है। आपको जहाँ पर अच्छा लगे, दोनों एक ही काम करेगा, तो यहाँ पर हम आर पर दे देंगे। तो ये हमारा कनेक्शन हो चुका है। 5 तो आपको केबल ही लेना है और कुछ भी काम नहीं करना है। 5 तो केबल में ये आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो किट है हमारा पुराना वाला, यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा, तब जाके आपका ये सक्सेस काम करेगा। यहाँ पर आपको एक चीज़ बोल देते हैं, ये जो सिग्नल का जो दिया गया है ना, आर और एल, ये वाला आर और एल यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, आर और एल, ये वाला हमारा सिग्नल के लिए जो है, यहाँ पर आपको यहाँ पर सिग्नल ही आपको देना है, यहाँ पर वोल्टेज नहीं देना है। वोल्टेज आप थोड़ा सा भी दे दोगे तो यहाँ पर जो ये जो किट है एकदम खराब हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको ध्यान देना, ठीक है। आर और एल पर आपको कोई भी वोल्टेज नहीं देना है, सिग्नल ही देना है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देना है। और यहाँ पर जो 5 वोल्ट आपको देना है, यहाँ पर 5 वोल्ट से ज़्यादा नहीं देना है, ठीक है। 4 वोल्ट नहीं तो 5 वोल्ट दे सकते हैं, 6 वोल्ट के आसपास भी चल जाएगा, लेकिन ज़्यादा नहीं देना है, ठीक है, ये ख़राब हो जाएगा। तो चलिए इसका कनेक्शन आपको बता देते हैं, किस तरह से इसको कनेक्शन किया जाता है। यहाँ पर सबसे पहले आपको मल्टीमीटर लेना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके आपको समझ आएगा। इससे आपको एक ट्रिक बताएंगे, ये आराम से आपके पास जितना भी आपके पास आए ना, ऐसा वाला स्पीकर, ब्लूटूथ स्पीकर, आप आराम से इसको यूनिवर्सल किट से आराम से इसको बना सकते हो, ठीक है। तो पहले सब मल्टीमीटर को हम ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पर हम जूम कर लेते हैं, तो आपको अच्छे से दिखेगा, देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा मल्टीमीटर ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर आपको इसका जो बैटरी का कनेक्शन है, बैटरी का कनेक्शन को पहले ऑन कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर इसको ऑन कर देना है, पावर ऑफ,
सॉरी पावर ऑन, ठीक है। पावर ऑन है, ये हमारा हो चुका है, देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा जो साउंड ऐसे लगा हुआ था, यहाँ पर आपको थोड़ा सा इसको, यहाँ पर आपको एक को ग्राउंड में रख लेना है, यहाँ पर हम रखेंगे ग्राउंड को। और यहाँ पर आपको वोल्टेज आपको देख सकते हैं, यहाँ पर कितना है, 1 2 3 4, ठीक है। यहाँ पर 4 ठो 8 ठो यहाँ पर पिन दिया गया है। यहाँ पर ये लाइट को पहले हम थोड़ा सा यहाँ पर स्टिकर को लगा देते हैं, नहीं तो आपको अच्छे से नहीं दिखेगा, ठीक है। लाइटिंग हो रहा है, अच्छे से आपको नहीं दिखेगा, देख सकते हैं बंद कर चुके हैं। तो यहाँ पर ग्राउंड पर एक ठो रख चुके हैं, देख सकते हैं एक पॉइंट को। और यहाँ पर पहले आपको देखना पड़ेगा कितना वोल्टेज आ रहा है। देख सकते हैं ये हमारा ग्राउंड है, ठीक है। दूसरा वाला हमारा ग्राउंड है और ये हमारा देख सकते हैं 3.9 वोल्ट आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये वाला हमारा ग्राउंड पर दे देंगे, ठीक है, ये वाला। और यहाँ पर हमारा वोल्टेज ले लेंगे, ठीक है, इस बोर्ड पर ये। और आउटपुट के लिए यहाँ पर डायरेक्ट जोड़ देंगे, ठीक है। बस हो गया हमारा सिग्नल के लिए। सिग्नल यहाँ पर आपको मिलेगा, ये चार्ट जो देख रहे हैं, यहाँ पर आपको पहले देखना पड़ेगा वोल्टेज कहाँ पर नहीं आना चाहिए, देख सकते हैं। ये हमारा थोड़ा सा कंटिन्यूटी बता रहा है, ठीक है। दूसरा वाला देखते हैं, यहाँ पर भी कंटिन्यूटी आ रहा है। तीसरा नंबर पर देख सकते हैं 3 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको बिल्कुल ही नहीं जोड़ना है सिग्नल का। और यहाँ पर देखते हैं आता है कि नहीं, देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी हमारा नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको जोड़ना पड़ेगा पहले वाला पर। तो इसको हम पहले ऑफ कर लेते हैं, देख सकते हैं। पहले स्पीकर का जोड़ लेते हैं। स्पीकर के लिए ये वाला है, देख सकते हैं ये वाला, ठीक है। यहाँ पर गया हुआ है दोनों पॉइंट, तो दोनों पॉइंट को यहाँ पर हम स्पीकर पर पहले जोड़ लेते हैं। यहाँ पर आपको प्लस माइनस देखकर लगाना है। और स्पीकर का कोई भी प्लस माइनस ऐसे प्रॉब्लम तो नहीं होता है, लेकिन वोल्टेज का आपको ज़रूर होगा। तो यहाँ पर वोल्टेज जब आप करोगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना, देख सकते हैं। ये हमारा स्पीकर के लिए यहाँ पर चला गया, देख सकते हैं ये वाला स्पीकर। और रेड वाला हमारा बैटरी लगेगा यहाँ पर। और इस कनेक्टर पर हम कनेक्शन दे दिए हमारा स्पीकर के लिए। तो एक कनेक्शन हमारा हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर हम वोल्टेज देंगे, देख सकते हैं। रेड वाला वायर हम लिए हैं, देख सकते हैं ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर हम देंगे ये वाला पर। फिर से एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि उल्टा पुल्टा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं दिया गया है कीट पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले यहाँ पर ग्राउंड चेक कर लेते हैं। बीच वाला हमारा ग्राउंड है, ठीक है। तो यहाँ पर हम ग्राउंड दे देंगे यहाँ पर, ठीक है। बीच वाला हमारा ग्राउंड, ये वाला हमारा ग्राउंड के लिए। इसको थोड़ा सा कट कर लेते हैं, बहुत लंबा हो गया है। तो ये हमारा हो गया, क्या है, ग्राउंड, ठीक है। और ये रेड वाला जो वायर देख रहे हैं, ये हमारा 5 वोल्ट के लिए यहाँ पर दे देंगे, ये वाला पॉइंट पर, ठीक है। ये हमारा हो गया दोनों पॉइंट। और ये हमारा सिग्नल के लिए, देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया है, क्या लिखा गया है, आर, देख सकते हैं आर लिखा गया है। तो यहाँ पर सिग्नल के लिए हम देंगे ये वाला। यहाँ पर आपको रजिस्टर एक तो मिलेगा, तो यहाँ पर हम पहले चेक कर लेते हैं रजिस्टर है कि नहीं, नहीं तो कैपेसिटर भी होता है। ये वाला देख सकते हैं, ये पहले वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये हमारा सिग्नल आता है यहाँ पर, यहाँ से आता है ये वाला। तो यहाँ से हम हमारा ये बोर्ड पर सिग्नल दे देंगे,
सिग्नल देना ज़रूरी है, नहीं तो आपका साउंड बिल्कुल ही नहीं आएगा। ठीक है, सिग्नल आपको कहाँ से आ रहा है देखना है, वोल्टेज नहीं आना चाहिए सिग्नल पर, कोई भी वोल्टेज। ठीक है, वो आपको ध्यान देना है। तो ये हमारा कनेक्शन हो गया है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा अच्छे से सोल्डिंग कर लेते हैं। हमारा सिग्नल वाला थोड़ा सा सोल्डिंग अच्छे से नहीं हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से सोल्डिंग कर लेंगे। ये वाला है, देख सकते हैं। ठीक है, हो चुका है। तो चलिए यहाँ पर हम इसको ऑन करने की कोशिश करेंगे। ये वाला हमारा स्पीकर के लिए। ठीक है, आपको हमेशा ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको कोई भी उल्टा नहीं लगाना है बैटरी का कनेक्शन। ठीक है, बैटरी का कनेक्शन जब आप उल्टा करोगे तो ये एकदम तुरंत से ख़राब हो जाता है, तो यहाँ पर ये रहेगा। तो चलिए ऑन ऑफ करने की कोशिश करते हैं। ये वाला हमारा ऑन ऑफ स्विच है। Welcome to the world of PicPack. Bluetooth mode. तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारा साउंड आ चुका है, देख सकते हैं। और यहाँ पर हमारा कनेक्टेड भी देख सकते हैं। ठीक है, ब्लूटूथ से हमारा कनेक्ट भी हो रहा है और डिस्कनेक्ट भी हो चुका है। तो इसको फिर से एक बार ऑफ करेंगे। देख सकते हैं ऑफ हो चुका है। फिर से इसको एक बार ऑन करेंगे। Welcome to the world of PicPack. Bluetooth mode. ठीक है, ये अच्छे से अभी साउंड आ रहा है। यहाँ पर आपको वोल्टेज दिखा देते हैं कितना वोल्टेज आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा जो वोल्टेज है प्रॉपरली अच्छे से बन रहा है। देख सकते हैं 4 से लेकर 5 वोल्ट आना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा वोल्टेज बन रहा है कितना वोल्टेज, यहाँ पर ये थोड़ा सा चेंज हो गया है, ऑटो पर ही काम करेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर 3.9 वोल्ट। ठीक है, मतलब 4 वोल्ट आसपास। यहाँ पर हमारा प्रॉपरली ये साउंड करेगा और अच्छे से ये वर्क करेगा। तो आशा करता हूँ मेरा वीडियो आज आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। बहुत लोग कमेंट कर रहे थे, तो साउंड ऐसे तो मार्केट में नहीं मिल रहा है भैया, लेकिन इसको बनाइए, किस तरह से ये बन सकता है। तो पहले से ही हमारे चैनल पर अपलोड है, लेकिन वो बहुत थोड़ा सा खास नहीं था, तो इसलिए हम अच्छे से इसको खास बनाए हैं। और देख सकते हैं इस तरह से आप इसको कनेक्शन कर सकते हैं। ओनली 5 वायर आपका लेगा और कुछ नहीं लेगा। और आपको 2 ठो फिर से 1 ठो आपको स्पीकर लगाना है, तो यहाँ पर आपको कनेक्शन ले लेना है 2 ठो, तो आराम से ये आपका 2 ठो स्पीकर पर ही चलेगा। ठीक है, तो आज का वीडियो इतना ही था। ये स्पीकर को साउंड आईसी लगाना था और आपको समझाना था इसके बारे में। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट पर जरूर बताइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।